ये पढ़ने से पहले योर स्पीकर इज नॉट प्रॉपरली वर्किंग कंटिन्यू रिकॉर्डिंग क्यों कॉल को स्पीक कर लिया लेटर स्पीकर ये बात ठीक है ये क्यों मैसेज नहीं ये तो वाह म्यूजिक था ना इसलिए चला लिया बस कौन क्या फिर तंग हो गई तुम्हें मैं काम करूँ हाँ एक ही जी सामने को स्टूडेंट्स कैन यू हियर मी क्या जी स्टूडेंट्स आवाज आ रही है कैसे Students are late today. Jee Rasab, can you explain the status of virus? Viruses are the borderline of living and non-living because they are systematic because due to their system. Yes. Yes, they are considered as. They are considered as. They are acellular or cellular. Yes, they are acellular. Dinur. Viruses are at the borderline of living and non-living due to their crystalline nature. They are considered as non-living. They are acellular. It means they do not have cellular organisms or living matter. Yet show some characters of living organisms. For example, they possess DNA. Viruses contain either RNA or DNA. Normal in case in
because they reproduce only in living cells. Yes. Where they cause a number of disease. Very good. Gee. Mariam, can you name full name of DNA and RNA? Yes, teacher. RNA means ribose nucleic acid, and DNA means deoxynucleic acid. Deoxyribose nucleic acid. इन दोनों में डिफरेंस यही होता है कि राइबोस न्यूक्लिक एसिड और डीऑक्सीराइबोस न्यूक्लिक एसिड में ऑक्सीजन की डिफरेंस होता है. डीऑक्सी मींस ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी है डीएनए. क्या डीऑक्सीराइबोस न्यूक्लिक एसिड. जी जी शान टेल द डेफिनेशन ऑफ वायरस. Hello, Zishan. किसी का माइक जो है वो ऑन है, वो फिर साउंड सारी उनकी आ रही है मुझे. इको पता नहीं क्या. म्यूट कीजिए प्लीज. जी Zishan, tell the definition of virus. Can you hear me, Zishan? No. Students, आप सुन रहे हो मुझे? Am I audible to you? All of you? Yes, teacher. Then why is Zishan can't hear me? वो क्यों नहीं सुन पाते मेरी आवाज? चलिए जी, move on to that. हाँ, एक और जरूरी बात. Students, only Anika and Noor submit yesterday's work. Rasa, Mariam, what about the written work of yesterday? Yes, I have submitted you, but you haven't checked that. You have? Okay, I will check my mobile. You have submitted the work? Yes, I have submitted it to you, but you haven't checked that. Okay. And what about Maria? Teacher, I really forget. I will send you today. Chale, inshallah, kal se ye system... ये जो फॉरगेट वाला सिस्टम है ये खत्म हो जाएगा, है ना? Yes. इसे कि क्लासेस में तो याद रहता है ना, डेली जब हम जा रहे होते हैं तो वी आर मोर अलर्ट एज कम्पेयर्ड एट होम. चलें जी, स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक. टुडे मरियम इज प्रेजेंट इन माय क्लास, नूरे ईमान इज प्रेजेंट, रसब इज हियर एंड Zishan. अभी कोई और भी एडअप हुआ कि नहीं? नो. Four students are there. No. Morning class में ऐसे ही होता है, बच्चे जरा लेट आते हैं. Where is Anika, Zara? लेट आते हैं. And Haika? जी, Haika का तो नेट खत्म हो गया, इसकी वजह से वो क्लास नहीं लेके आज की, वो डायरेक्ट कल आएगी. अच्छा, अब्दुल्ला का किसी को पता है? Where is अब्दुल्ला? Nowadays? ये Zishan कह रहा था कि उसने स्कूल छोड़ दिया. अब्दुल्ला ने? वो तो स्टार्ट में तो क्लासेस ले रहे थे वो. लेकिन अब नहीं ले रहा. कोई दो तीन क्लासेस ऐसी हैं, कभी कभी आ जाते, कभी कभी नहीं आता अब्दुल्ला का. चलो, ओके जी स्टूडेंट्स, लेट्स स्टार्ट टुडेस टॉपिक, बायनोमियल नोमेनक्लेचर. जी, who will repeat the yesterday's starting? What is the meaning of binomial nomenclature? Mariam, yes, Mariam. DJ, binomial is the method. DJ, ये एक method है from which we give scientific names to the living organism. The word binal suggests the scientific name. DJ, ये जो binal, it is a binal means it binomial means that it suggests the scientific name of the species consisted of the two names. The first is genus name and the second is species name. The Swedish biologist
Carolus Linnaeus first introduced and adopted the system of binomial nomenclature. This system, teacher, ये वाला system बहुत rapidly means popular हो गया था, and many of these names are using today too. This system was rapidly become very popular because it has no flaws, it has no problems in it, very comfortable system. इसमें कोई issues भी नहीं थे. Anika is in my class now. I have to mark it in this. Yes. Okay. Yes, teacher. Okay, beta. Okay. और इसमें कोई नेमिंग करते हुए कोई प्रॉब्लम्स नहीं आते थे, कोई इसमें कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होता था. सो दिस सिस्टम बिकम पॉपुलर बाय द टाइम. ओके, देयर आर सम रूल्स एंड यू मेक अ क्वेश्चन ओवर हियर. व्हाट आर द रूल्स ऑफ, देयर आर द सम रूल्स ना of binomial nomenclature. What are the rules of binomial nomenclature? You can make a question over here. Okay? What are the rules of binomial nomenclature? Repeat. Yes? Can you please repeat? I am telling students, beta, you can make a question over here. What are the rules of binomial nomenclature? Okay? Rules of this system. There are some rules. How we can name? और अगर name आप करते हो तो how we will write this these names, scientific names. उनको लिखने का एक special method है. अब हम यहाँ देखेंगे कि क्या method है. अगर आप उस तरीके से नहीं लिखते हो तो वो scientific name में consider नहीं होगा. ठीक है? First इसका जो rule है ना, the very first rule वो ये है कि हमने साइंटिफिक नेम को इटैलिक्स में लिखना होता है. व्हाट इज मेंट बाय इटैलिक्स? जैसे ये आप देखो होमो सेपियंस आप देख रहे हो स्क्रीन पे, इट इज रिटन इन स्लांटिंग वे, तिरछा करके लिखा हुआ दोनों को. ठीक है? तो इस तरीके से अगर आपकी राइटिंग पे बिल्कुल स्ट्रेट भी है ना, तो जैसे ही आप साइंटिफिक नेम पर आओगे यू हैव टू राइट इन अ स्लांटिंग वे, तिरछा करके लिखना है आपको. तो इसको बोलते हैं इटैलिक्स में लिखना. ठीक है? इसके अलावा सेकंड इसका रूल क्या है कि आपने या तो इटैलिक्स में लिख दो, या फिर आप अगर इटैलिक्स में नहीं लिख रहे तो फिर आप होमो को अलग अंडरलाइन कर दो और सेपियंस को अलग अंडरलाइन कर दो ऐसे. ठीक है? तो इसको देखें, हैंड व्हेन हैंड रिटन दे आर अंडरलाइंड, या तो इटैलिक्स में लिखो यानी कि तिरछा करके लिख दें, लेकिन अगर आप हाथ से लिखते, मतलब उनका मकसद है अगर आप कंपोज कर रहे हो मशीन के थ्रू तो उसको यूं, अब आप देखो सारे लेटर्स सीधे लिखे गए हैं, लेकिन जैसे ही साइंटिफिक नेम आ रहा है इट बिकम्स इटैलिक्स, इसको इटैलिसाइज कर दिया उन्होंने, तिरछा कर दिया. अगर आप बाय हैंड कुछ लिख रहे हो तो फिर आप उसको अंडरलाइन कर दो, जीनस नेम को अलग से अंडरलाइन कर दो और स्पीशीज नेम को अलग से अंडरलाइन कर दो. यू गॉट दिस पॉइंट? यस. ये जी जीशान, आप जीशान आवाज आ रही है आपको बेटा? शाम का तो पता नहीं, माइक का कोई मसला लगता है. ओके, सेकंड रूल इज द फर्स्ट टर्म जेनेरिक नेम ऑलवेज बिगिंस विद कैपिटल लेटर. सेकंड रूल क्या है कि जो जेनेरिक नेम का पहला लेटर होगा, आप होमो सेपियंस को ही देख लो, इट शुड बी कैपिटल. लेकिन जो स्पीशीज नेम है उसका पहला लेटर कैपिटल करने की जरूरत नहीं है, इट विल बी स्मॉल. व्हाइल स्पीशीज नेम इज नेवर कैपिटलाइज्ड इवन व्हेन डिराइव्ड फ्रॉम अ प्रॉपर नेम. इवन कोई अगर प्रॉपर नेम भी है, कोई स्पेशल, आपको पता है ना प्रॉपर नेम को हमेशा कैपिटल से लिखते हैं. यस. कैन यू हैव अ डिफरेंस, नो द डिफरेंस ऑफ अ सिंपल नाउन एंड अ प्रॉपर नाउन? बच्चों को पता ही होगा इस लेवल पे. yes, आप सबको प्रॉपर नेम तो होता है ना, किसी का स्पेशल नाम आ जाए किसी भी ऑब्जेक्ट का या किसी एरिया का, अगर स्पेशल नाम आ रहा है तो दिस इज अ प्रॉपर नाउन. तो कह रहे हैं कि इस साइंटिफिक नेम लिखते हुए वी विल राइट द जेनेरिक नेम विद कैपिटल लेटर, बट द स्पीशीज नेम विल ऑलवेज बी इन स्मॉल लेटर.
ठीक है, बेशक प्रॉपर नेम भी आ रहा हो फिर भी आप उसको स्मॉल लेटर से ही शो करो. दिस इज द सेकेंड रूल. द थर्ड रूल, द साइंटिफिक नेम इज जनरली रिटन इन फुल व्हेन इट इज फर्स्ट यूज्ड. अब आपको मैं बताऊं कि बहुत से साइंटिफिक नाम ऐसे हैं जो कि उनका जो जेनेरिक नेम है वो बहुत दफ़ा रिपीट भी हो रहा होता है. जैसे कि आपको मैं आगे एग्जांपल देती हूँ, होमो सेपियंस का तो एक ही है, लेकिन यहाँ पर अब आप देखो, व्हेन सेवरल स्पीशीज फ्रॉम द सेम जीनस आर बीइंग लिस्टेड, मतलब कि जीनस अगर बहुत से ऑर्गेनिजम्स की सेम है लेकिन स्पीशीज में फ़र्क आ रहा है तो आप फिर इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो. जैसे कि एक बैक्टीरियम है, एक बैक्टीरियम का नाम है एस्चेरिशिया कोलाई, ठीक है, बिकम्स ई कोलाई, ये बैक्टीरिया का नाम है, ठीक है, एस्चेरिशिया ई, एस्चेरिशिया कोलाई. एस्चेरिशिया इसका क्या नाम है, कौन सा नाम है, जेनेरिक नेम, एंड कोलाई इज इट्स स्पीशीज नेम. लेकिन अगर आपको बहुत सारे बैक्टीरियाज के नाम लिखने हैं और उन बैक्टीरिया का जीनस अगर सेम है तो सबके पीछे क्या लगेगा, एस्चेरिशिया, ठीक है, लेकिन आगे स्पीशीज नेम डिफरेंस डिफरेंट आ रहा है तो आप एस्चेरिशिया को ई करके शो कर सकते हो, ओनली ई, ई डॉट कोलाई. अगला जो नाम होगा वो क्या होगा, ई डॉट समथिंग एल्स. इस वक्त मेरे माइंड में नेम नहीं आ रहे, मैं भी बताती हूँ आपको. डिफरेंट नेम्स मतलब कि स्पीशीज चेंज है लेकिन जेनेरिक नेम इज सेम. अभी हमने पीछे भी कोई दो तीन नेम देखे थे जिनमें जेनेरिक नेम सेम था और स्पीशीज नेम जो था वो डिफरेंट था, तो हम इस तरीके से इसको एब्रीविएशन की फॉर्म में लिख सकते हैं. जैसे ई कोलाई आपने देखो यहाँ पे नजर आ रहा है आपको, ई मीन्स एस्चेरिशिया एंड कोलाई उसका स्पीशीज नेम आ गया, ठीक है. अब अगर बहुत सारे आपके पास नेम है किसी ऑर्गेनिज्म के तो आप इस तरीके से शॉर्ट फॉर्म करके आप उसको ले सकते हो. स्पीशीज को शॉर्ट फॉर्म नहीं करोगे, किसको शॉर्ट फॉर्म करोगे, उसके जेनेरिक नेम को आप शॉर्ट फॉर्म करके लिख सकते हो, ठीक है. यस टीचर. ओके टीचर. अच्छा जी, ये तो हो गए इसके कुछ रूल्स. अब आप मुझे वन बाय वन, रसर बेटा रिपीट द फर्स्ट रूल, रिपीट द फर्स्ट रूल ऑफ दिस बायनोमियल नोमेनक्लेचर का फर्स्ट रूल रिपीट कीजिए. टीचर मैं करूं, टीचर मैं करूं, बताऊं मैं करूं टीचर. जी बेटा मैं वन बाय वन पूछती हूँ. रसर बेटा आप बताइए फर्स्ट इसका रूल, व्हाट इज द फर्स्ट रूल. Hello, Rasab, can you hear me? Yes, teacher. Ji, beta, tell the first rule of binomial nomenclature. What is the first rule? Yes, it is a usual principle. Binomial nomenclature. Rasab, kya? Your sound is not clear. Ji, Zishan, beta, aap bataiye first rule. Scientific names are usually printed in italic, which is such as Homo sapiens. Teacher, handwritten लिखकर teacher underline करते हैं. शाबाश, handwritten लिखेंगे तो दोनों नामों को underline कर देंगे. Otherwise, अगर आप printed form में काम कर रहे हो तो printed form में तो सारे letters सीधे आ रहे हैं. But when scientific name, तो वो italics में आते हैं. Very good. Yes, next Anika, next you tell the yes, next teacher. Rule. Ji. The first term, generic name always begins with capital letter. Teacher, जब भी हम generic name लिखेंगे उसका पहला name तो उसका जो word है वो हम capital लिखेंगे, जबकि जब हम species name लिखेंगे तो उसका word capital नहीं आएगा. जी ठीक हो गया, very good. Yes, मैं बताऊँ. जी जी नूर आप बताइए. टीचर द साइंटिफिक नेम इज जनरली रिटन इन फुल व्हेन इट इज फर्स्ट यूज्ड. टीचर जो साइंटिफिक कैम नेम टीचर वो जनरली रिटन होता है जब ये पहले यूज हुआ होता है, ठीक है, बट व्हेन सेवरल स्पीशीज फ्रॉम द सेम जीनस आर बीइंग लिस्टेड, लेकिन जब कुछ स्पीशीज ऐसी हैं जिनका जीनस जो होते हैं वो सेम होते हैं, उन्हें लिस्ट किया जाता है, इट मे देन बी
abbreviated by just using an initial for genius. ये टीचर ये मे बी ये एब्रीवेटेड होता है अगर हम इसके अगर हम इसके जीने यस टीचर इनिशियल नूर आई कैन नॉट अंडरस्टैंड योर डिस्कशन व्हाट आर यू टॉकिंग समझ क्लियर नहीं आ रहा सब मतलब आपका कॉन्सेप्ट मुझे टीचर दोबारा से बता देती हूँ मरियम जस्ट वेट नूर जस्ट वेट मरियम बेटा आप इसको एक्सप्लेन करो मैंने ऊपर अब एक एग्जांपल भी लिख दिया उसको फिर मैं एक्सप्लेन करती हूँ आप बताइए यस यस मरियम यू टेल यस मरियम टीचर मैं दोबारा से बता दी मुझे समझ आ गई क्या समझ आ गई बताइए टीचर ये है कि जिसका जिसके टीचर जो वो साइंटिफिक नेम्स हैं जिनके जीनस नेम सेम होते हैं टीचर उनको हम उनको जी जी जैसे देखिए बेटा ये सब बच्चे सुने लिसन केयरफुली ये देखिए मैंने ऊपर एग्जांपल लिखी है जैसे कि अब अगर हम ह्यूमन बीइंग्स की इस पर आ रहे हैं तो होमो सेपियंस तो इसका एक फुल नेम आ गया ये वेरी फर्स्ट टाइम जब हम लिखेंगे तो होमो फुल लिख लेंगे जेनेरिक नेम और सेपियंस उसका स्पीशीज नेम तो होमो हमने फुल लिख लिया इसके बाद अगला अगर मैंने नाम लिखना है ना होमो इरेक्टस तो होमो को दोबारा से पूरा लिखने की जरूरत नहीं है जेनेरिक नेम को दोबारा फुल लिखने की जरूरत नहीं है बल्कि उसको फिर हम क्या करेंगे एब्रीविएशन में लिख देंगे सिंगल उसका पहला लेटर शो करके डॉट लगाएंगे और स्पीशीज नेम को हम फुल लिख देंगे होमो इरेक्टस जैसे लिखा क्लियर हुई ये बात अब आपको अगर आपने yes. बहुत से ऐसे ऑर्गेनिजम्स yes, लिखने हैं जिनका बहुत से ऐसे ऑर्गेनिजम्स के नेम लिखने हैं जिनका जेनेरिक नेम सेम है तो जेनेरिक नेम को बार बार फुल लिखने की जरूरत नहीं है यू कैन राइट देयर एब्रीविएशन बट स्पीशीज नेम शुड बी रिटन इन फुल लेटर्स क्लियर यस टीचर ठीक हो गया जी मूव ऑन टू नेक्स्ट जी अब ये एक इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन है वायरस से रिलेटेड ही कल हमने प्रायंस एंड वायरॉइड्स के बारे में देखा था मैंने वो बताया था ना इसमें आरएनए का ही yes. और डीएनए का डिफरेंस yes, जी मरियम आप इसको रीड कर लो इसको मार्क कर ले एज एन इम्पोर्टेंट पॉइंट सिग्निफिकेंस इन बायोलॉजिकल रिसर्च कॉमन नेम्स cause many problems. Different regions have different names for the same organism. For example, the common name of the union in Urdu is Piyaz, but Piyaz in different regions of Pakistan, it is also known as Ganda or Basal or Vessel. In other countries, it has other sets of names. In science, it is known with a single name as Allium sepa. In some cases, different organisms are called by the same common name. For example, the name blackbird is used for the crow as well as for raven. Common names have no scientific basis. For example, a fish is a vertebrate animal with fins and gills. But several common names of silverfish, crayfish, jellyfish, and starfish do not fit in the biological definition of a fish. To avoid all these confusion, organisms are given scientific names by using binomial nomenclature. The value of this system is due to its widespread use and stability of its names. In binomial nomenclature, every species can be unnamed bio. Unambiguously. Which has no doubt. इसका ये मतलब होता है इसमें कोई शक नहीं हो कोई कंफ्यूजन ना हो Define with just two words.
Same names can be used all over the world in all languages, avoiding difficulties of translation. स्टूडेंट्स यहाँ पर आपको इस टॉपिक में इट्स सिग्निफिकेंस बताई गई है कि व्हाई वी आर यूजिंग दिस साइंटिफिक सिस्टम, व्हाई वी गिव नेम्स साइंटिफिक नेम्स टू द ऑर्गेनिजम्स. ये हमने वेरी फर्स्ट पहले भी आई थिंक थोड़ा सा डिस्कस किया था. यहाँ पर थोड़ा उन्होंने एग्जांपल्स के थ्रू आपको गाइड किया हुआ है कि साइंटिफिक नेम अगर आप यूज करते हो ना तो ऑल ओवर द वर्ल्ड अंडरस्टैंडेबल है, उसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं होता. अब आप यहाँ देखो फर्स्ट एग्जाम्पल उन्होंने क्या दी आपको कि डिफरेंट रीजन्स की डिफरेंट लैंग्वेजेस होती हैं. फॉर एग्जाम्पल कॉमन नेम ऑफ अनियन इन उर्दू, आप अनियन तो इंग्लिश में बोला जाता है, उर्दू में इसको बोलते हैं प्याज, बट इन डिफरेंट रीजन्स ऑफ पाकिस्तान इट इज आल्सो नोन एज गंडा. आपको तो पंजाबी में इसे लोग गंडा भी बोलते हैं, और बैसल और वैसल, ये डिफरेंट नेम्स हैं अनियंस के, प्याज के. ठीक है, अब डिफरेंट एरियाज में डिफरेंट नामों से बुलाया जाएगा. अब मेरे सामने कोई बोले बैसल तो मुझे तो नहीं पता चलेगा क्या बोल रहे हैं, है ना. तो इन अदर कंट्रीज इट हैज अदर सेट्स ऑफ नेम्स. जाहिर बात है चाइनीज में ये कुछ और बोलेंगे, जापानीज इसे किसी और नाम से बुलाएंगे, तो कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगी कि नाम मतलब चीज तो एक ही है लेकिन डिफरेंट तरीकों से उसको बोला जा रहा है. इस कंफ्यूजन को खत्म करने के लिए अगर इसका कोई एक कॉमन साइंटिफिक नेम रख दिया जाए तो फिर वो हर तरफ वही उसकी पहचान हो जाएगी. इन साइंस इट इज नोन एज अ सिंगल नेम एज एलियम सेपा. क्या नाम है अनियन का? एलियम सेपा. ये अनियन का साइंटिफिक नेम है. क्लियर स्टूडेंट्स? What is the name? Yes. Name them loudly. Allium sepa. Allium sepa. Allium. Allium sepa. Allium is its common generic. Common sea star. Asterius rubens. ये आप कहाँ चले गए हो मरियम? कहाँ पे हो? मैं तो अभी Allium sepa तक ही. Scientific names. अच्छा आप नीचे चले गए हो. Okay. तो Allium sepa. Allium is a generic name of onion and sepa is its species name. अब याद रखना आपने जो दो नामों का कॉम्बिनेशन आएगा तो फर्स्ट नेम विल शो इट्स जेनेरिक नेम एंड द सेकंड नेम विल बी स्पीशीज नेम. ठीक है, अब जीनस और स्पीशीज में आपको डिफरेंस पता होना चाहिए. जीनस इज अ हायर टैक्सॉन देन स्पीशीज. क्लियर ऑल ऑफ यू? यस यस जी. तो अगर आप एलियम सेपा अगर कहीं बोलते हो इंटरनेशनली लेवल पर तो सबको पता होगा कि इट्स अ साइंटिफिक नेम ऑफ अनियन. इसी तरह से एक और एग्जाम्पल यहाँ पे आपको दी हुई है. इन सेम केस डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स आर कॉल्ड बाय द सेम कॉमन नेम. अब कह रहे हैं कि ऑर्गेनिजम्स चेंज होते हैं लेकिन उनके नाम एक ही तरह के होते हैं. समटाइम्स ये भी कंफ्यूजन हो जाता है. फॉर एग्जाम्पल जो ब्लैक बर्ड है हम उसे क्रो मतलब इंग्लिश में क्रो बोलते हैं, एज वेल एज उसको रावन भी बोला जाता है. ठीक है ना, जो कब्बा है कब्बे का एक और इंग्लिश नेम भी है जिसको रावन बोला जाता है. तो कह रहे हैं इस कंफ्यूजन को भी खत्म करने के लिए कि एक ही ऑर्गेनिज्म के डिफरेंट डिफरेंट नाम है, तो इस काम को भी खत्म करने के लिए अगर आप उसको साइंटिफिकली बुला लोगे तो ये कंफ्यूजन बिल्कुल बिल्कुल खत्म हो जाएगी. इसके अलावा ये तो आ गया उसके लैंग्वेज प्रॉब्लम आ गया. दूसरा एक और इशू भी है जिसको रिजॉल्व करता है बायनोमियल नोमेनक्लेचर. अब वो क्या इशू है? अब आप यहाँ पर नाम देखो, several common names of silverfish, crayfish, jellyfish and starfish. ये नाम है बहुत सी sea creatures के नाम है. ठीक है, अब जरूरी नहीं है कि ये सबके साथ, अब सबके साथ देखो fish लगा हुआ है, but it is not compulsory कि all these have the fish like characters. सबके fish like characters नहीं है. ठीक है, they do not fit in the biologist definition of a fish. फिश जो है आपको पता है उसकी बैकबोन होती है, इट्स अ कॉर्डेट, उसकी बैकबोन होती है. लेकिन ये जो ये वाली फिशेज हैं जैसे कि सिल्वर फिश है, क्रे फिश है और स्पेशली द जेली फिश एंड स्टार फिश, ये दोनों ये भी तो फिशेज ही है ना, नाम इनके भी फिश हैं बट दे आर नॉट एग्जैक्टली द फिश. इनके अंदर फिश वाले कैरेक्टर्स नहीं है, ना इसके अंदर बैकबोन होती है और ना ही स्टार फिश के अंदर बैकबोन होती है. कभी आपने देखी है ये वाली फिशेज? नॉर्मली कहीं तस्वीरें देखी हो आप? यस टीचर, वेरी कॉमन दे आर. ये देखो स्टारफिश, तो ये आपको नहीं, ये तो हाँ जी ये स्टारफिश है. देखो स्टारफिश है, ये ऊपर जो स्टार सा बना हुआ दिस इज अ स्टारफिश. उसने पकड़ा हुआ एक और दूसरे ऑर्गेनिज्म को कैप्चर किया हुआ फिलहाल नीचे, ऊपर से ये स्टारफिश आपको नजर आ रही है. तो इसके अंदर बैकबोन का कोई सीन नहीं होता, इट्स नॉट अ नॉर्मल फिश. इसमें फिश लाइक कैरेक्टर्स नहीं है, ना इसके अंदर फिन्स होते हैं ना इसके अंदर बैकबोन होती है.
इसी तरह से जो जेलीफिश होती है, जेलीफिश वो बिल्कुल सॉफ्ट सा एक ऑर्गेनिज्म है, जैसे कोई ये प्लास्टिक का शॉपिंग बैग नहीं होता, उस तरह की उसकी शेप होती है। मैं आपको नीचे ऊपर एक कैप होते है, नीचे यूं यूं लटक कर रहते हैं। जी ऊपर कैप होती है और नीचे उसके जो विंग्स है ना, लेग्स वगैरह, वो नीचे सारी लटक रही होती है बिल्कुल। और कभी आप ओरिजिनल कभी लैब में आपको मैं दिखाऊंगी उसे, ओरिजिनली वो लगता है जैसे शॉपर बैग है बिल्कुल, उसकी कोई खास वो नहीं होती, प्रॉपर हार्ड नहीं होती, बड़ी सॉफ्ट सी होती है, जस्ट लाइक अ शॉपिंग बैग प्लास्टिक टाइप। तो अब ये तो फिशेज नहीं है, लेकिन नामों से लग रहा है कि ये फिश है, जेलीफिश एंड स्टारफिश। तो कह रहे हैं इन कंफ्यूजन को भी खत्म करने के लिए साइंटिफिक नेम रख दिए गए। साइंटिफिक नेम क्लियर ऑल द एम्बिग्युइटी। एम्बिग्युइटी मींस हर तरह का कंफ्यूजन जो है वो साइंटिफिक नेम्स खत्म कर देता है ऑर्गेनिजम्स के ऊपर। इसलिए दिस सिस्टम इज वेरी वेरी यूजफुल। ठीक हो गया, दिस इज द सिग्निफिकेंस। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या बन सकता है गर्ल्स? अनिका कैन यू टेल द टीचर व्हाट आर दिस What are the significations of a yes. binomial nomenclature? जी, what is the significance of binomial nomenclature system? Or what is the significance of naming the organisms scientifically? या लिख लो इसका question. What is the significance of naming the organisms scientifically? इनको अगर scientifically name कर दें तो उसकी क्या importance होगी? तो ये दोनों major points इसके अंदर आ जाएंगे। चीजें कौन कौन से? ये दोनों फर्स्ट पैराग्राफ एंड द सेकंड वन। चीजें इतना है ना? आप अपने वर्ड्स में लिख लो। आप अगर फुल ट्रांसलेशन तक फुल है, दिस इज फुल पैराग्राफ फ्रॉम स्टार्टिंग टिल एंड, मार्क इट ऑन द बुक। टीचर मैंने रात 1 बजे तक कंप्लीट किया सारा और अब मेरे हाथ दर्द हो रहे हैं। नहीं तो अभी ये मैम लिखने को तो नहीं दे रही हूँ। I'm not giving you as for written work, just mark on the book. Okay. टीचर तो फिर ये कॉपी पे नहीं लिखेंगे? No, no. There's no need to pen down this. Okay, significance वाला नहीं है करना? Just write down this. जी क्या बोल रहे हो स्टूडेंट्स? रसल क्वेश्चन क्या? क्वेश्चन क्या? अबे एक ही दफा सब बोलते हैं फिर आवाज मिक्स हो जाती है सब स्टूडेंट्स की। क्वेश्चन क्या? क्वेश्चन है व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ गिविंग द साइंटिफिक नेम्स टू द ऑर्गेनिजम्स? एक क्वेश्चन करने जी जी, ये क्वेश्चन राइट डाउन नहीं करना बेटा, ये बस आप क्वेश्चन लिख लो बुक के ऊपर, नो नीड टू राइट डाउन, जस्ट लर्न करोगे आप इसे। और यहाँ पर ये जो हमने पहले पॉइंट्स किए हैं, इन पॉइंट्स में क्या आएगा? राइट डाउन सम बेसिक रूल्स, ठीक है? नहीं मैंने आपको पहले शायद बता दिया, ये इसको लिख लें, इसको लिख लें आप, क्योंकि बायनोमियल नोमेनक्लेचर का शॉर्ट क्वेश्चन तो आया था ना, उसके आगे उसके रूल्स आप एड कर लो। Yes, teacher. जी हम उसी के नीचे कर ले? जी जी बिल्कुल उसके नीचे करें, नो नीड टू मेक अनदर पेज, उसके नीचे ही कंटिन्यू कर ले इसको, रूल्स को। ओके मरियम प्लीज रीड दीज लाइंस, डिफरेंस जो है ना प्रोनाउंस का और विरोइड्स का, इसको जरा रीड कर लो। ओके टीचर, प्रोनाउंस आर कंपोज्ड ऑफ प्रोटीन ओनली एंड Viroids are composed of cellular RNA only. Both these particles, circular RNA only. Both these particles causes infectious diseases in the certain plants. अच्छा जी, अब इसका क्वेश्चन आ सकता है, what are prions and viroids? अब इसका अगर क्वेश्चन आ जाता है 2 marks का, तो इसकी एक तो ये आप इंफॉर्मेशन लोगे कि ये प्रायंस जो हैं वो प्रोटीन से बने हुए होते हैं, ओनली कंपोज्ड ऑफ प्रोटीन्स, और जो विरोइड्स हैं उनके अंदर सर्कुलर डीएनए भी होता है। बेसिकली ये क्या था, हमने कल के टॉपिक में वायरस के बिल्कुल एंड पे इनको देखा था ना, वायरस के बिल्कुल एंड पे आपने इनको दोनों को देखा था, यहाँ से आप यहाँ से इसका स्टार्ट करोगे। प्रायंस एंड विरोइड्स आर ए सेलुलर पार्टिकल्स
यानी कि ये वायरस है जी जी, ये उसके अंदर ही जाएगा, यही कह रही हूँ आपसे। अगर शॉर्ट क्वेश्चन टीचर, ये हमने कॉपी पे नोट डाउन करना है, कर लो ताकि आपको याद रहे, क्योंकि ये क्वेश्चन अगर आ जाता है ना समटाइम्स ये क्वेश्चन आ जाता है कि व्हाट आर प्रायंस एंड विरॉइड्स, तो आप यहाँ से स्टार्ट करोगे कि दे आर द टाइप्स ऑफ वायरसेस एंड दे आर एसेलुलर पार्टिकल्स एंड आर नॉट इंक्लूड इन एनी फाइव किंगडम सिस्टम, और उसके बाद इन दोनों का डिफरेंस बता दीजिएगा। और ये दे कॉज इन्फेक्शन इन सर्टन प्लांट्स के अंदर ये इन्फेक्शन कॉज करते हैं, प्रायंस एंड विरॉइड्स, बेसिकली दे आर द टाइप्स ऑफ वायरसेस। ये थ्री लाइंस आप पूरा पैराग्राफ और टीजे यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से एक लाइन। ये किसकी बात कर रहे हो मरियम? आप मरियम ये कौन सा पूरा पैराग्राफ आप मार्क कर रहे हो? टीजे ये जो प्रियंस का है ये वाला पूरा पैराग्राफ हम लिखेंगे। दे आर ए सेलुलर, जस्ट यहाँ से लास्ट लाइन लेनी है मरियम, ओनली टेक लास्ट लाइन, फुल पैराग्राफ तो नहीं मैंने कहा आपको, शहरों में आपको मार्क कर देती हूँ। टीचर नहीं, मैं कह रही थी वो वाला पैराग्राफ लेना है या नहीं। यहाँ से बस आप लोगे, जस्ट स्टार्ट फ्रॉम हियर लास्ट लाइन, ये लास्ट लाइन यहाँ से यहाँ तक, देन उसके बाद दिस इज द इंफॉर्मेशन। Yes, Gigi, I was asking of this information. I was saying this one for. Okay, अच्छे जी, Anika, you read this information. ये जो pink block में नजर आ रही है, इसको भी ले लीजिए साथ ही। अब ये एक और. Okay, teacher. जी. Sometimes organisms are named in honor of the research workers who described and classified them. For example, the orchid tree. Mountain ebony was named as Bohina variegata after the Swiss botanist Bohina variegata is an ornamental tree found in Southeast Asia. Yes. अब यहाँ पर एक और आपको इन्फॉर्मेशन दी जा रही है कि sometimes जो नाम रखे जाते हैं ना ऑर्गेनिजम्स के साइंटिफिक नेम्स, वो किस बेस पे रख दिए जाते हैं कि जिस साइंटिस्ट ने उसके ऊपर काम किया हो, उसको रिसर्च किया हो उसके ऊपर बहुत ज्यादा, उसके कैरेक्टर्स को स्टडी किया हो, ठीक है। जैसे कि ये एक बोटैनिस्ट स्विस बोटैनिस्ट थे बोहिन, इनका नाम था बोहिन, इन्होंने किस ट्री के ऊपर काम किया और उसके ऊपर बहुत से उसके फीचर्स को एक्सप्लोर किया। ऑर्चिड ट्री था, एक ऑर्चिड ट्री होता है ये जो ऑर्नामेंटल ट्री था, बहुत ही खूबसूरत, मतलब ये खूबसूरती बढ़ाने वाला ऑर्नामेंटल ट्रीज होते हैं जो कि लोग लगाते हैं अपने गार्डन्स में उसको खूबसूरत करने के लिए। जैसे कि आप जाओ नॉर्दर्न एरियाज में बड़े बड़े प्यारे लंबे खूबसूरत ट्रीज हैं, उस ट्री को नॉर्मली तो हम माउंटेन एबनी बोलते हैं नॉर्मल लैंग्वेज में, लेकिन जब उसने इसके ऊपर स्टडी किया, इसके कैरेक्टर्स को एक्सप्लोर किया, तो उसका जो साइंटिफिक नेम था वो क्या रख दिया गया, बोहिनिया वेरीगेटा, ठीक है। तो बोहिनिया कहाँ से लिया उन्होंने, इसके अपने नाम से, इन बोटैनिस्ट का अपना नाम था बोहिन, तो बोहिन को देखते हुए प्लांट का नाम उन्होंने क्या रख दिया, स्ट्री का नाम रख दिया बोहिनिया वेरीगेटा, ठीक है। तो ये बताया गया है कि समटाइम्स साइंटिस्ट को ऑनर देते हुए, उनकी इज्जत करते हुए कि उन्होंने कितना ज्यादा मुश्किल काम किया है, तो उस उनको नाम पर आपको ये नाम उन्होंने रख दिया। और आप आगे चल के और भी देखोगे, बहुत से ऐसे फीचर्स हैं, बहुत से ऐसे साइंटिफिक प्रोसीजर्स हैं जिनके नामों को देखते, तो उनके काम को देखते हुए ना साइंटिस्ट के नामों पर उनका नाम रख दिया जाता है, ठीक है। जैसे केल्विन साइकिल होता है, क्रेब्स साइकिल है, दीज आर द नेम्स ऑफ डिफरेंट साइंटिस्ट, साइंटिस्ट के नामों पर उन प्रोसीजर का नाम ही रख दिया जाता है कि इनकी रिस्पेक्ट के तौर पे कि इन्होंने इतना मुश्किल काम, क्योंकि ये इजी नहीं होता, बहुत ज़्यादा रिसर्च करनी पड़ती है, बहुत साल लगते हैं लोगों के, फिर कहीं जाके नाम रखा जाता है। स्टूडेंट्स, हेयर आर सम, दिस इज द लास्ट वर्क ऑफ टूडे, हेयर आर सम बोटैनिकल नेम्स ऑफ बोटैनिकल जोलॉजिकल नेम, ये अनियन का बोटैनिकल नेम क्या है, एलियम सेपा,
इसको रीड कर लो लाउडली. अनियन इज नोन एज अनियन. एलियम सेपा. एलियम सेपा. और स्टारफिश जी, कॉमन स्टारफिश का नाम क्या है? एस्टेरियस रॉबिन्स. यस, एस्टेरियस रॉबिन्स. एंड हाउस क्रो, ये जो भाई कब्बे हमें नजर आते हैं उनका क्या नाम है? कॉर्विस स्प्लेंडेंस. कॉर्विस स्प्लेंडेंस. ठीक है, आप अगर कभी कब्बा नजर आ जाए तो आप क्या कह सकते हो? देखो कॉर्विस स्प्लेंडेंस जा रहा है ना. टीचर को समझ ही नहीं है, किसी को समझ नहीं आएगी, लेकिन अगर किसी ने पढ़ा होगा, साइंस पढ़ी होगी, या उसने कभी अपनी स्टूडेंट लाइफ में इनको किया होगा तो उसे जरूर समझ आ जाएगी. हाँ, ऐसे लोगों को तो नहीं समझ आएगी, लेकिन आपकी अपनी लर्निंग के लिए है. हमने बहुत से साइंटिफिक नेम इस तरह याद किए थे अपनी लर्निंग के लिए. हम रूटीन में उनका नाम लेते थे, जैसे घर में मामा काम कर रही हैं, अनियन पकड़ा हुआ उन्होंने, काट रही हैं, तो हम अनियन नहीं बोलते थे, हम एलियम सेपा बोलते थे. तो इस तरह करने से ना हमें याद रहते थे नाम उनके, ताकि भूले ना, क्योंकि ये दो तीन ही ना होते. अभी तो आपके लेवल पे तो बहुत थोड़े से नाम है. अगर आप आगे बीएससी में चले जाओ या मास्टर्स कर रहे हो इन सब्जेक्ट्स में, तो वहाँ पे आपको पता है हंड्रेड्स प्लस नेम होते हैं जो कि याद करने होते हैं. तो उनको याद